الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون. إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة. إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. شباب سنی کا کلام ہے، سماعت فرمائیں. حسین جس کو تیرا نقش پا نہیں ملتا. حسین جس کو تیرا نقش پا نہیں ملتا. بھٹکتا پھرتا ہے اس کو خدا نہیں ملتا. بھٹکتا پھرتا ہے اس کو خدا نہیں ملتا. حسن کی طرح جہاں کو ملے حسین مگر. حسن کی طرح جہاں کو ملے حسین مگر. حسین جیسا کوئی دوسرا نہیں ملتا. حسین جیسا کوئی دوسرا نہیں ملتا. رخ حسین میں ہے عکس حسن خالق کا. رخ حسین میں ہے عکس حسن خالق کا. اب اس صفت سا کوئی آئینہ نہیں ملتا. اب اس صفت سا کوئی آئینہ نہیں ملتا. ملا ہے جیسا سکینہ کو اور قاسم کو. ملا ہے جیسا سکینہ کو اور قاسم کو. جہاں میں ایسا کسی کو چچا نہیں ملتا. جہاں میں ایسا کسی کو چچا نہیں ملتا. جسے بھی دیکھیے اپنی جگہ محمد ہے. جسے بھی دیکھیے اپنی جگہ محمد ہے. کہ اس گھرانے میں چھوٹا بڑا نہیں ملتا. کہ اس گھرانے میں چھوٹا بڑا نہیں ملتا. قلم بھی ہو کے رہا سر بلند نیزے پر. قلم بھی ہو کے رہا سر بلند نیزے پر. سرے حسین کہیں بھی جھکا نہیں ملتا. سرے حسین کہیں بھی جھکا نہیں ملتا. یہ مہر و ماہ شب و روز ڈھونڈتے ہیں شباب. یہ مہر و ماہ شب و روز ڈھونڈتے ہیں شباب. حسین جیسا کوئی دوسرا نہیں ملتا. حسین جیسا کوئی دوسرا نہیں ملتا. صلوات بر محمد والے. رحم اللہ من قرأ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
بالحق والصلاة والسلام وتحيته والإكرام رب المشرقين ورب المغربين مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد صل وسلم وزد وبارك على صاحب دعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والماثر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقابة النقبية والهيبة الأسترية والغيبة إلهي مهدية إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم من سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي اللهم صل على محمد وآل محمد بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحق ما علي وعلي ما الحق صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد عزیزان محترم دوستان عزیز صاحبان ایمان دعائے فاطمہ زہرا ماتم داران سید الشہداء غمِ حسین منانے والو فرش عزا بچھانے والو دلوں میں محبت علی رکھنے والو آنکھوں میں غمِ حسین کی نمی محسوس کرنے والو پرچم عباس اٹھانے والو غمِ حسین منانے والو میں نے جس حدیث کو اپنا موضوع سرنامہ سخن قرار دیا ہے وہ رسول کی سب سے مشہور اور معروف حدیثوں میں سے ایک ہے کہ جس میں اللہ کا رسول اللہ کا نبی اللہ کا حبیب ختمی مرتبت سید المرسلین ارشاد فرما رہا ہے کیا فرما رہا ہے کہ الحق ما علی وعلی ما الحق حق علی کے ساتھ ہے علی حق کے ساتھ ہے عزیزان محترم سب سے پہلے میں ایک بات کہتا چلوں کہ نہ ہی میں کوئی ذاکر ہوں اور نہ ہی میں کوئی خطیب ہوں بلکہ ایک ادنا سا طالب علم ہوں کہ جس نے آپ سبھی حضرات کے سامنے آج پہلی بار مجلس پڑھنے کا شرف حاصل کیا یا کر رہا ہے اگر مجھ سے دوران مجلس بلکہ ایک درس سنانے کے لیے حاضر ہوا ہوں بلکہ یاد کر کر آیا ہوں رٹ کر آیا ہوں اگر مجھ سے کوئی درس سنانے میں خطائے ذہنی یا لسانی ہوتی ہے تو بعد از درس یا مجلس اصلاح چاہتا ہوں عزیزان محترم پروردگار کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہمارے دلوں میں محبت علی کو رکھا سبحان اللہ اور اس طریقے سے رکھا کہ جیسے ایک بھائی کا خون بھائی سے مخلوط ہوتا ہے اس طریقے سے رکھا جیسے بھائی کا خون بھائی سے مخلوط ہوتا ہے جیسے بھائی کا خون بھائی سے ملا ہوتا ہے یعنی کبھی بھائی کا خون بھائی سے الگ نہیں ہو سکتا ٹھیک اسی طریقے سے چاہے ہمارے اوپر پابندیاں لگائی جائیں چاہے ہماری زبان کاٹی جائے ہمارے دل سے محبت علی کبھی جدا نہیں ہو سکتی ہمارے دل سے کبھی ولایت علی جدا نہیں ہو سکتی محمد فہم افراد کا مجمع ہے آپ سب حضرات مجھ سے بہتر جانتے ہیں فضائل علی
बयान करने के लिए या तो खुदा का कलाम हो या रसूल की जबान हो। अब जो मैं यहाँ बयान करूंगा वो या तो अल्लाह का कलाम होगा या बीबी फातिमा की दुआ होगी। एक सलवात पढ़ा मुहम्मद अल्लाह रसूल इस्लाम ने फरमाया, रसूल इस्लाम ने फरमाया कि अहले बैत अलैहिस्सलाम के फजाइल इतने हैं कि बयान नहीं किए जा सकते। क्या फरमाया कि अगर ये तमाम दरख्त कलम बन जाए, ये तमाम समंदर और दरिया अगर स्याही बन जाए और तमाम दुनिया की मखलूक लिखने बैठ जाए तब भी अहले बैत अलैहिस्सलाम के फजाइल लिखे नहीं जा सकते, यानी के फजाइल बयान नहीं किए जा सकते। तो अज़ीज़ान मोहतरम क्या फरमाया रसूल इस्लाम ने कि अल हक मा अली व अली मा अल हक। अब देखना है कि बयान कौन कर रहा है, ये कलाम हमारा नहीं है, ये हमारा नहीं है, ये किसी मुल्ला का नहीं है बल्कि रसूल अल्लाह का है, जो अल्लाह का हबीब है, जिसके बारे में परवरदिगार आलम ने फरमाया वमा मोहम्मद इल्ला रसूल, मोहम्मद है ही नहीं सिवाय रसूल के। और सनद क्या दी, वमा यंतको अनिल हवा इन हुआ वहयुन इल्ला वहयुन युहा, के हमारा मोहम्मद कहता ही नहीं बल्कि वही कहता है जो वही कहती है। वमा यंतको अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयुन युहा, वही कहता है जो वही कहती है। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। हम रसूल इरशाद फरमा रहा है जिसको लोग कहते हैं सादिक है, अमीन है, काफिरीन भी कहते हैं सादिक है, ये अमीन है, अमानत भी रखवाया करते थे। एक मरतबा का वाकया है कि रसूल खुदा जो है लोगों के दरमियान तशरीफ फरमाते, कहते हैं कि अगर ए लोगों मैं तुमसे कहूं कि इस पहाड़ के पीछे एक लश्कर है जो तुम्हें कत्ल कर देगा और तुम वहां पर जाओ और तुम्हें वो लश्कर दिखाई ना दे तो तुम मेरे बारे में क्या गुमान करोगे, तुम मेरे बारे में क्या सोचोगे। सबने एक जबान होकर कहा या रसूल अल्लाह अगर हम वहां पर जाते हैं और वहां पर जाने के बाद अगर हम देखें कि वहां पर लश्कर मौजूद नहीं है और अगर लश्कर मौजूद नहीं और हम देखें तो अपने आप को अंधा तस्लीम कर लेंगे, लेकिन आपके ऊपर कोई आप काजिम है या झूठे हैं। तो अल्लाह सलवात पढ़े मोहम्मद वाले वही रसूल की जो अल्लाह का हबीब है, अल्लाह का रसूल है, सैयदुल मुरसलीन है, वो कि जिसने दो हिस्सों में चांद को तकसीम किया, वो कि जिसके बारे में खुदा इरशाद फरमाया क्या लौला का लिमा खलकतुल अफलाक, कि मैंने मोहम्मद की मोहब्बत में ये सारी चीजें खल्क की हैं, ये सब चीजें मोहम्मद का सदका है। यानी समझ में आया कि ये सारी चीजें जो दुनिया में पाई जाती हैं ये सब सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद की मोहब्बत में है, ये सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद के सदके में है। क्या कहा कि परवरदिगार आलम हदीस कुदसी में इरशाद फरमाता है, हदीस कुदसी क्या है, खुदा और रसूल का मिला जुला हुआ कलाम कि जिसमें खुदा और रसूल की गुफ्तगू है। क्या फरमाया कुन तो कंजन मखफिया, मैं एक छुपा हुआ खजाना था, जब मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं तो मैंने मोहम्मद के नूर को अपने नूर से खल किया, तो मैंने मोहम्मद के नूर को अपने नूर से खल किया। कब खल किया, आदम को खल करने से 14,000 साल पहले, आदम को खल करने से 14,000 साल पहले। फिर उसके बाद रसूल इस्लाम ने क्या फरमाया कि एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, रसूल इस्लाम ने इशारत फरमाया कि अव्वलो मा खलकल्लाह नूरी, परवरदिगार आलम ने सबसे पहले मेरे नूर को खल किया। उसके बाद क्या फरमाया अना वाली मिन नूरिन वाहिद, मैं और अली एक ही नूर के दो टुकड़े, उसके बाद 5 हुए फिर 14 हुए, कैसे अव्वलो ना मोहम्मद वो औसत ना मोहम्मद वा कुल्लो ना मोहम्मद, भी मोहम्मद है हमारा, औसत भी मोहम्मद है हमारा, आखिर भी मोहम्मद है। एक सलवात पढ़े मोहम्मद जुलकर मोहम्मद वाले परवरदिगारे आलम ने मोहम्मद के नूर को खल किया। कब, जनाब आदम से 14,000 साल पहले, जब परवरदिगारे आलम ने मोहम्मद के नूर को खल किया, खल करने के बाद वो गैरतमंद नूर फौरन सजदे में चला गया और कई बरस तक सजदे में पड़ा रहा, यहां तक कि उसकी पेशानी पर पसीने कतरात नमूदार होने लगे, नजर आने लगे मोहम्मद की नूर की पेशानी पर पसीने कतरात नमूदार होने लगे। अब परवरदिगारे आलम कहता है कि ए मोहम्मद, मैं तेरे पसीने को रायगा ना होने दूंगा, बेकार ना होने दूंगा, खराब ना होने दूंगा, बर्बाद ना होने दूंगा। अब मैं बारगाह इलाही में दस्ते तक जोड़कर परवरदिगारे आलम से सवाल करना चाहता हूँ, ए परवरदिगार तू क्या करेगा इस पसीने का। अजब नहीं आवाज़ कुदरत आए कि मैं इस मोहम्मद के नूर के पसीने से नबियों को खल करूंगा, कभी आदम को करूंगा, कभी शीश को करूंगा,
कभी ईसा करूंगा, कभी याहया करूंगा, कभी सकरिया करूंगा, कभी इस्माइल करूंगा, कभी इब्राहिम का करूंगा, यहाँ तक कि 1,23,999 नबियों को करूंगा। अब मैं परवरदिगार आलम से दोबारा दस्ते अदब जोड़कर सवाल करना चाहता हूँ। ऐ परवरदिगार, तूने ये तो बता दिया कि तू मोहम्मद के पसीने से नबियों को खल करेगा, अब ये भी बता दे कि मोहम्मद के खून से किसको खल करेगा? मोहम्मद का खून का और खून कौन होगा? अजब नहीं फिर आवाज़ है कुदरत है कि जब मैं नबी के पसीने से नबियों को खल कर सकता हूँ तो मोहम्मद का खून कौन होगा? कभी अली होंगे, कभी फातिमा होगी, कभी हसन होंगे, कभी हुसैन होंगे, कभी सज्जाद होंगे, कभी बाकर होंगे, कभी सादिक होंगे, कभी कासिम होंगे, कभी रजा होंगे, कभी तकी होंगे, कभी नकी होंगे, कभी अस्करी होंगे, कभी मेहदी होंगे। बहुत तवज्जो चाहता हूँ मोहतरम, परवरदिगार क्या था? महमूद था, उसने खुद आला था, एक को अली बनाया, खुद फातिर समावत वल अर्ज़ था, एक को फातिमा बनाया, खुद मोहसिन था, एक को हसन बनाया, खुद कदीमुल एहसान था, एक को हुसैन बनाया, इबादत पसंद था आबिद बनाया, इल्म पसंद था बाकिरुल उलूम बनाया, शख्स पसंद था एक को सादिक बनाया, गुस्से को पीना पसंद था एक को काजिम बनाया, रजा पसंद था अली रजा बनाया, तकवा पसंद था एक को तकी बनाया, तहारत पसंद था एक को नकी बनाया, लश्कर पसंद था एक को अस्करी बनाया, हिदायत पसंद था एक को मेहदी बनाया। मोहम्मद वाले आप जो हम इस कोरोना जैसे अय्याम में भी मजलिस अज़ा बर्पा कर रहे हैं, सलवात पढ़े मिलकर मोहम्मद वाले हिदायत पसंद था एक को मेहदी बनाया, लेकिन फिर क्या कहा? सबको शहीद कर दिया जाएगा, नबी को जहर दिया जाएगा, अली के सर पर जरबत लगाई जाएगी, फातिमा के ऊपर दरगी लाया जाएगा, हसन के जनाजे पर तीर चलाए जाएंगे, हुसैन को करबला में शहीद कर दिया जाएगा, सज्जाद को शहीद कर दिया जाएगा, बाकिर को शहीद कर दिया जाएगा, कासिम को शहीद कर दिया जाएगा, सादिक को शहीद कर दिया जाएगा, रजा को शहीद कर दिया जाएगा, तकी को शहीद कर दिया जाएगा, नकी को शहीद कर दिया जाएगा, यहाँ तक के अस्करी को भी शहीद कर दिया जाएगा। जब 12वें की बारी आएगी तो हम उसको आसमान पर उठा लेंगे, उसको हम आसमान पर उठाए लेंगे, और कब भेजेंगे? जब ये दुनिया जुल्म बरियत से भरी होगी, जब हर जगह कत्लो गारत मची होगी, हर जगह जुल्म सितम फैला होगा, हर जगह कत्लो गारत मची होगी, जब वो आएगा तो बताएगा तलवार कैसे चलती है, सर कैसे होते हैं। एक सलवार पढ़े मोहम्मद आलम। आएगा तो बताएगा, सबको हिदायत करेगा, जो हिदायत में नहीं आएंगे उनको बताएगा तलवार कैसे चलती है, सर कैसे होते हैं। तो इज़ाने मोहतरम, यही है वो मोहम्मद जिन्होंने फरमाया अव्वलो मा अलहक मा अली व अली मा अलहक, यही है मोहम्मद। कौन, किसके बारे में फरमा रहे हैं? किसने फरमाया? आपने समझ लिया किसके बारे में फरमाया? वो कि जो अल्लाह का वली है, रसूल का वसी है, खैबर है, रसूल का भाई है, वो कि जो सूरज को पलटाने वाला है, जिसके दर पर सितारा उतरा, जो जहरा का शौहर है, हसनैन का बाबा है, उसके बारे में फरमाया, उसके बारे में फरमाया कि या हक अली के साथ है, अली हक के साथ है, अली हक के साथ है, हक अली के साथ है, किसके बारे में? जिसके बारे में कहा अन नजरो इला वजह अली अबी तालिब, अली इब्न अबी तालिब इबादत, के अबू तालिब के बेटे अली के चेहरे की तरफ देखना इबादत है। क्या कहा? ज़य्यनो मजालिसकुम बिज़िक्र अली इब्न अबी तालिब, अपनी मजलिसों को जीनत दो अली अलैहिस्सलाम के जिक्र से। क्या कहा? इन्नी तारिको तारिको फीकुम सकल किताब अल्लाह व इतर, कि मैं तुम्हारे दरमियान दो गिरा कद्र चीजें छोड़कर जा रहा हूं, जिसने किसी एक को भी छोड़ा वो गुमराह हो गया। बहुत तवज्जो चाहता हूं, मेरा मकसद क्या था अब मैं बताता हूं। क्या कहा? ज़य्यनो मजालिसकुम बिज़िक्र अली अलैहिस्सलाम, के अपनी मजलिसों को जीनत दो अली अलैहिस्सलाम के जिक्र से। कैसे, क्यों फरमाया? अब सुनिए, पहले क्या फरमाया? अन नज़रो इला वजह अली इब्न अबी तालिब इबादा, कि अबू तालिब के बेटे, कैद लगाई है किसी और अली की नहीं, अबू तालिब के बेटे अली के चेहरे की तरफ देखना इबादत है। क्यों फरमाया? सुभान अल्लाह। सुनिए, एक मर्तबा का वाकया है,
खलीफा दुबुम हमारे नहीं उनके, खलीफा निगाहों से मौला अली अलैहि सलाम की तरफ देख रहे थे, खलीफा अव्वल की बेटी हमारे नहीं उनके, माशाल्लाह नाम लेना मुनासिब नहीं है उनकी अम्मी है। तो उन्होंने पूछा खलीफा दुबुम से कि अरे खलीफा दुबुम आज मैंने सुना कि तुम अली अलैहि सलाम को टकटकी निगाहों से देख रहे थे, क्या वजह है? कहा तुमने सुना नहीं रसूल ने क्या फरमाया, अन नज़रु इला वजह अली इब्न अबी तालिब वादा, कि अली के चेहरे की तरफ देखना इबादत है, लिहाजा इबादत कर रहा था मैं। तो इबादत क्यों है, इबादत क्यों है, क्यों है इबादत? आइए मैं बताता हूं क्यों है। अली का हाथ यदुल्ला, अली की जबान लिसान अल्लाह, अली की आंख अली का चेहरा, समझ में आया कि अली के चेहरे की तरफ देखने से याद खुदा आती और याद खुदा इबादत है। एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, अली के चेहरे की तरफ देखने से याद खुदा आती है, याद खुदा इबादत है। लेकिन रसूल हमारे जैसे नहीं है, जो लोग कहते हैं हमारे जैसे, दूर अंदेशी जानते हैं, दूरबीनी जानते हैं, आगे की जानते हैं, पीछे की भी जानते हैं। सुनिए अली अलैहि सलाम, क्या रसूल खुदा को मालूम था कि एक वक्त वक्त वो आएगा कि अली अलैहिस्सलाम इस दुनिया से चले जाएंगे, अली अलैहिस्सलाम इस दुनिया से चले जाएंगे, तो यानी इबादत खत्म, वजुल्ला खत्म, इबादत खत्म। रसूल खुदा को मालूम था कि लोग यही कहेंगे कि अली इस दुनिया से चले गए, इबादत खत्म हो गई। उसके बाद क्या कहा, जिक्र अली इन इबादा, के अली का जिक्र करना भी इबादत है, अली का जिक्र करना भी इबादत है। क्यों इबादत है, क्यों इबादत है? क्योंकि अली की, अली के जिक्र में आदम का जिक्र भी मिलता है, ईसा का जिक्र मिलता है, इस्माइल का जिक्र मिलता है, इब्राहिम का भी जिक्र मिलता है, यहाँ तक के 124,000 अंबिया का जिक्र मिलता है। और नबियों का जिक्र करना इबादत है, और जब तुम अली के, जब तुम नबियों के मजमुए का जिक्र करोगे तो बतौर औला बतौर दर्जा इबादत होगी, इबादत होगी। एक सलावत पढ़े मोहम्मद करना भी इबादत है, अली का जिक्र करना भी इबादत है। लेकिन मामला यहां नहीं रुका, क्योंकि रसूल जानते थे कि एक दौर वो भी आएगा कि मेरे जाने के बाद, अली के जाने के बाद, लोग अली के जिक्र पर पाबंदियां लगाएंगे, कैद लगाएंगे, अली के जिक्र को बैन करेंगे। आप हजरात मुझसे बेहतर जानते हैं कि तारीख में कि 70,000 मेंबरों से अली को सबोलान किया गया, बुरा भला कहलवाया गया, उजरत दी गई बाकायदा। तो रसूल ये जानते थे कि आगे ऐसा होगा, तो क्या कहा पहले, अन्नज़रो इला वजहे अली इब्न अबी तालिब वादा, दूसरी बार क्या कहा, जिक्रो अली ये नबादा। अब चाहे चेहरा हो ना हो इबादत होती रहेगी, जिक्र करते रहो इबादत होती रहेगी। अब अगर तुम्हारे जिक्र करने पर भी कैदो पाबंदियां लगाई जाए, अगर तुमसे जबरदस्ती अली को बुरा भला कहलवाया जाए, तो परेशान ना होना, हुब्बो अली ये नबादा, अली से मोहब्बत करना भी इबादत है। अब चाहे जबान कटवा का काटी जाए मीसे में तम्मार की तरह, अगर दिल में मोहब्बत अली है तो इबादत होती रहेगी। तो इसलिए फरमाया लातात, मैं शुमार नहीं कर सकता, इसलिए लफ्ज लातात का इस्तेमाल कर रहा हूँ कि मुझे नहीं मालूम कितनी हदीसें जो है बयान हुई हैं, रसूल खुदा ने बयान की हैं, क्योंकि इतना नहीं जानता, जितना जानता हूं उतना बयान कर रहा हूं। सुनिएगा कि रसूल, अब सवाल ये उठता है क्या कि रसूल अकरम ने यही क्यों कहा कि अलहक मा अली व अली मा अलहक, हक अली के साथ है, अली हक के साथ है, यही क्यों फरमाया? आदम के लिए फरमा देते हक आदम के साथ है, आदम हक के साथ है, मूसा के लिए फरमा देते हक मूसा के साथ है, हक मूसा के साथ है, ईसा के लिए फरमा देते, जकरिया के लिए फरमा देते, यहया के लिए फरमा देते, या छोड़िए बड़े रसूल 313 में से किसी एक के लिए फरमा देते हक फला के साथ है, फला हक के साथ है, या छोड़िए बड़े रसूल 5 में से किसी एक के लिए फरमा देते हक फला के साथ है, फला हक के साथ है, या छोड़िए खुद अपने ही लिए निस्बत देकर फरमा देते हक मेरे साथ है, मैं हक के साथ हूँ। सुभान अल्लाह, अजब नहीं रसूल खुदा आवाज देंगे, नादान तू नहीं जानता, शबे हिजरत जब अली मेरे बिस्तर पर सोए तो अली का सोना परवरदिगार को इतना पसंद आया,
इतना पसंद आया कि अपनी मर्जी दे दी और उसका सोना ले लिया। तो अब परवरदिगार है हक, अब जब हक ने हक को दे दिया तो मैंने भी हक को हक दे दिया। एक सलवात पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद। जब हक ने हक को दे दिया तो मैंने भी हक को हक दे दिया। तो हमें हैरान और परेशान होने की जरूरत नहीं है, हमें हक को तलाश करने की जरूरत नहीं है। अब बस हमें ये देखना है कि अली किधर जाते हैं। अब जिधर जिधर अली जाएंगे हक उधर उधर जाएगा। अब हमें हक तलाश करने की जरूरत नहीं है। अब अगर अली काबे में है, हक काबे में है। अली मस्जिद में है, हक मस्जिद में है। अली मिंबर पर है, हक मिंबर पर है। अली फर्श पर है, हक फर्श पर है। अगर अली अर्श पर है तो हक अर्श पर है। यानी जहां जहां अली होंगे वहां वहां हक होगा। अब मैंने देखा कि गदीर का मैदान है, रसूल खुदा की दोष पर कोई नजर आया तो वो कोई और नहीं, सिर्फ और सिर्फ हक था। ये जिसके बारे में रसूल खुदा ने इरशाद फरमाया, मन कुंतु मौला फहाजा अली मौला, जिस जिसका मैं मौला अली उसके अली मौला। एक सलवात पढ़ते हैं मोहम्मद। दुश्मन ने अहले बैत के लिए एक शायर क्या खूब कहता है कि मेहराब पे अली है तो मिंबर पर है अली। सुभान अल्लाह, काबा गवाह है दोषे पैगंबर पर है। सुभान अल्लाह, वाह। जन्नत अली की मिल्क है कौसर पर है। सुभान अल्लाह, काबा गवाह है दोषे पैगंबर पर है अली। और हर जा अली मिलेंगे न दामन बचाइए, बचना अली से है तो जहन्नम में जाइए। मोहम्मद आले मोहम्मद। तो ये है अली के, ये अली का मर्तबा, ये अली की मंजिलत, वाह, ये अली का वकार। कि एक मुझे नाम नहीं मालूम, आप लोग इशारा में समझ जाएंगे कि एक साइंटिस्ट अली का मुतालिया करने के बाद कहता है, या तो इस शख्स ने दुनिया को खुद बनाया है या बनते हुए देखा। यानी अली किसी की समझ में इतनी जल्दी नहीं आता। एक और वाक्य आपके समझ सामने पेश करता हूँ, छोटा सा ही। क्या कि एक आलिम दीन थे, वो अपने हुजरे में बैठे हुए गौर व फिक्र कर रहे थे। उनका गुलाम आता है, गुलाम आने के बाद कहता है कि आका क्या हैरान परेशान है, आप बताएं क्या क्या मुश्किल है बताएं। कहा नहीं, तुम्हारे बस की बात नहीं है, तुम जाओ। वो चला गया। अगले दिन फिर आया, उसी हुजरे में उसी जगह पर देखा, अपने आका को कहा, आका कल भी मैंने यही देखा था, क्या बात है, बताए तो सही, शायद मैं कुछ मदद कर सकूं आपकी। कहा नहीं, तुम्हारे बस की बात नहीं, तुम नहीं कर पाओगे, तुम जाओ यहां से। कहा ठीक है, चला गया। फिर तीसरे दिन फिर आया, अब उसका सब्र का पैमाना लबरेज हो गया, छलकने लगा उसका सब्र। उसने कहा, ए आका आप मुझे बता दो किस बात की मुश्किल है, किस बात की परेशानी है, किस बात की टेंशन है, आखिर आप बताते क्यों नहीं है। तीन दिन हो गए आपको इसी हुजरे में, ना आप कहीं जाते हैं ना कहीं आते हैं, आपको क्या मुश्किल आ पड़ी है, कि आप क्या सोच रहे हैं कि आपको समझ में नहीं आ रहा। कहा मुझे अली समझ में नहीं आ रहा। कहा मुझे अली समझ में नहीं आ रहा। कहा इतनी सी बात? क्या कहा गुलाम ने, इतनी सी बात? कहा तुम्हारे लिए इतनी सी बात है? कहा बिल्कुल इतनी सी बात है, गुलाम था। उसने कहा ठीक है। अब गुलाम था, उसने एक बाल्टी उठाई, एक फावड़ा उठाया, समंदर के किनारे गया। और जाने के बाद क्योंकि गुलाम था, उसने खुद ही ने खोदा। खोदने के बाद, जमीन खोदने के बाद, अब आका से कहता है, क्योंकि अब ये उसके लिए लाजमी था, आका से कहता है, आका मेरा आप इतना काम कर दिए, इस समंदर का पानी इसमें डाली। अब उस आका ने, आलिम दीन ने, जो गौर व फिक्र करता था, अहले नजर था, अहले फिक्र था, उसने एक बाल्टी पानी डाला, गुलाम खामोश। दो बाल्टी पानी डाला, खामोश। तीन बाल्टी पानी डाला, खामोश। अब उससे रहा न गया, किससे? आलिम दीन से। अरे बता तो सही गुलाम, कितने बाल्टी पानी डालना है? कहा नहीं समझ में आया, इस समंदर का पानी इस गड्ढे में डाल दो सारा। कहा अहमक हो गए हो, पागल हो गए हो, इतना बड़ा समंदर इतने छोटे गड्ढे में कैसे आ सकता है? आका यही तो बताना चाहता हूँ, तुम्हारी इतनी सी अकल में इतना बड़ा अली कैसे आ सकता है? तुम्हारी इतनी सी अकल में इतना बड़ा अली कैसे आ सकता है? एक मरतबा मक्के में एक यहूदी आलिम दीन आया, आलिम आया, यहूदी आलिम आया, और आने के बाद चैलेंज करता है कि मेरे कोई तीन सवाल के जवाब दे दे। मजमे में सन्नाटा छा गया। एक बच्चा था
गालिबन 8 से 10 बरस का, उसने अपने बाबा की उंगली पकड़ रखी थी, उंगली को छुड़ाया और मजमे को चीरता फाड़ता आगे पहुंचा, और पहुंचने के बाद कहता है कि हाँ तुम कुछ कह रहे थे। कहा मेरे 3 सवाल है तुम्हारे बस के नहीं। कहा बोलो तो सही। आगे मेरे 3 सवाल है। कहा पहला सवाल बोलो अपना। कहा कि खुदा है तो कहाँ है, मेरे 3 सवाल के जवाब दे दो, खुदा है तो कहाँ है। कहा इतनी सी बात। शम्मा ने एक चराग लिया, उसको रोशन किया। कहा अब तुम बता दो इसकी रोशनी कहाँ है। उसने कहा हर तरफ है, बेवकूफ खुदा भी हर तरफ है। जब रोशन किया शम्मा को, पूछा कि इसकी रोशनी कहाँ है। कहा हर तरफ है। कहा खुदा भी हर जगह है हर तरफ है। कहा ठीक है कबूल। कहा अपना दूसरा सवाल बयान करो। कहा मेरा दूसरा सवाल यह है, खुदा है तो उससे पहले क्या था, खुदा है तो उससे पहले क्या था। कहा फिर इतना सा सवाल। कहा कैसे। कहा गिनती गिनो। कहा ये क्या बचपना है। कहा जितना मैं कहता हूं आप गिनती तो गिनिए। कहा ठीक है। कहा उसने कहा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। कहा बस अब उल्टा गिनो 10 9 8 7 4 5 3 2 1। कहा इसके पीछे भी जाओ। कहा इसके पीछे भी जाओ। कहा नहीं जा सकता। कहा बस बस खुदा के बाद सब कुछ है, खुदा से पहले कुछ नहीं है। खुदा के बाद सब कुछ है, खुदा से पहले कुछ नहीं है। कहा तुम्हारा तीसरा और आखिरी सवाल क्या है। कहा मेरा तीसरा और आखिरी सवाल ये है कि खुदा अगर है तो क्या कर रहा है इस वक्त। कहा अपना अमामा उतारो, जो उस वक्त उसने पहन रखा था। कहा अपना अमामा उतारा। कहा क्यों। कहा उतारो तो सही। अब जैसे उसने अपना अमामा उतारा, कहा ये करवा रहा है मेरा खुदा इस वक्त, ये करवा रहा है एक बच्चे से एक यहूदी आलिम की बेइज्जती करा रहा है, एक सलवार पढ़े मोहम्मद वाले। बच्चा कोई और नहीं था बल्कि हमारे और आपके इमाम पहले इमाम अली अलैहिस्सलाम थे। मौला अलैहिस्सलाम की इतनी फजीलत है कि बयान नहीं की जा सकती। ऐसे नहीं कह दिया। फिर अहमद इब्ने हम्बल को आप लोग मुझसे बेहतर और जानते हो, क्योंकि लोग आप लोग पढ़े लिखे हैं, आप लोग जानते हैं। मैंने तो सिर्फ छोटी सी रिवायत पढ़ी। क्या कि अहमद इब्ने हम्बल, अहमद अपने बाप हम्बल से कहते हैं कि ए बाबा मुझे सहाबा इकराम की जो है फहरिस्त बताएं। क्या कहा। सहाबा इकराम की फहरिस्त बताएं। कहा ठीक है। कहा फला इब्ने फला, फला इब्ने फला, फला इब्ने फला, फला इब्ने फला, फला इब्ने फला। अहमद ने अपने कलम को रोका। बाबा आपने 19 नाम गिनवा दिए, अभी तक अली का नाम नहीं आया। क्या ये बगज़ो हसद की हद नहीं हो गई, ये दुश्मनी की हद नहीं हो गई, ये दुश्मनी की हद नहीं हो गई। 19 नाम गिनवा दिए, अभी तक अली का नाम नहीं आया। अरे बेटा तुमने सहाबा की फेरिस्त भेजी है, पूछी अहले बैत की नहीं। मुझे लगता है वक्त होता जा रहा होगा। खैर बस एक छोटी सी और बात इंशाल्लाह तुम साहब। क्या अली अलैहिस्सलाम कौन है। एक मरतबा मौजूद थे मस्जिद में, एक शख्स आता है, आने के बाद कहता है कि ये अली मोमिनीन की सिफत बयान करें। मोमिनीन की सिफत बयान करें। एक मरतबा सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद अल्लाह। एक बात जो मुझे पहले ही कह देनी चाहिए थी मैंने नहीं की, कि मैंने खुद पढ़ा भी है और लोगों से सुना भी है, कि अगर आप चाहते हैं कि आपके मरहूमीन की मगफरत हो जाए, बख्शिश हो जाए, तो आप अहले बैत अलैहिस्सलाम में उनका जिक्र करें, उनके लिए उनके जिक्र में उनके लिए दुआ करें ताकि उनकी बख्शिश हो सके। तो आप सही हजरात से इतमास से गुजारिश है, एक मरतबा सूरह हम और 3 मरतबा सूरह इखलास की तिलावत फरमाते हैं। मुख्तार अब्बास ने फरमाया, ज़फर अब्बास ने मेरे कर्ज और तमाम मरहूमीन जो इस दुनिया से जा चुके हैं उनके लिए इशारे से दुआ करूंगा। इसी में आप लोग शामिल कर लीजिए अरबाल रजा इब्ने काजी हुसैन। सलावत पढ़े मेरे बेटा मोहम्मद वाले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद। आज के
अली अलैहिस्सलाम एक मरतबा मस्जिद में मौजूद थे, एक शख्स आया और आने के बाद कहता है या अली मोमिनीन की सिफात बयान करें। कहा मोमिनीन की सिफात बहुत है, कहा कोई एक बयान कर दे। कहा कोई एक बयान कर दे। कहा मोमिन उसे कहते हैं जो दीवार की तरफ इशारा कर दे तो दीवार सोने की हो जाया करती है। टकटकी निगाहों से आपस में गुफ्तगू कर रहे थे इमाम और वो साहिब जो सवाल कर रहा था। इमाम ने कहीं इशारा नहीं किया, बस ये कहा मोमिन की सिफात में से एक सिफत ये है कि मोमिन अगर सच्चा मोमिन है और दिल से एक बार इशारा कर दे तो दीवार सोने की हो जाया करती है। शर्त इशारे की है। अब जब उस शख्स ने अपनी गर्दन को मोड़ा और मोड़ने के बाद क्या देखता है, दीवार सोने की हो चुकी है। अब उसने अपनी गर्दन को सीधा करा, या अली आपने तो इशारा भी नहीं करा और दीवार सोने की हो गई। कहा है नादान मोमिनीन में और अमीरुल मोमिनीन में कुछ तो फर्क होना चाहिए। मोहम्मद वाले भाईजान मोहतरम अली इस्लाम के बहुत फजाइल हैं, बहुत। इसीलिए शायर क्या कहता है कि अली का जिक्र कहां से शुरू किया जाए, अली के जिक्र के आगे ये रात छोटी है और अली को कैसे मैं मौलाए कायनात कहूं, अली का नाम बड़ा कायनात छोटी है, अली का नाम बड़ा कायनात छोटा है। बहुत सारी अहादीस बयान हुई है। हाँ ज्यादा आने मजरूम करबला, मैं अपनी मंजिल पर धीरे धीरे आ रहा हूं। रसूल इस्लाम ने जहां इमाम अली अलैहिस्सलाम के बारे में इतनी अहादीस बयान फरमाई है वहीं पर यह भी कहा है, क्या हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूं। और क्या कहा, इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व समीउन नजा, हुसैन हिदायत का चिराग है और लोगों के लिए कश्ती नजा है। लेकिन इमाम हुसैन है, हाँ मजलूम करबला, आज 6 मुहर्रम हो चुके हैं, रसूल खुदा की हदीस है, मुझे 6 ही बयान करना। रसूल खुदा की हदीस है कि हमारे शिया हमारे गम में गम और हमारी खुशी में खुशी मनाते हैं। हमने मुहर्रम से पहले अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही महाफिल में शिरकत की और अशआर पढ़े, वो भी इबादत थी और ये भी इबादत है। हाँ मजलूम करबला, अब हम मुहर्रम के अय्याम में आ चुके हैं, अय्याम अज़ा हमारे दरमियान से धीरे धीरे रुखसत हो रहा है। हाँ मजलूम करबला, एक बीबी है जो दूर से आती है और देर से जाती है। एक बीबी है जो दूर से आती है और देर से जाती है। पता है वो बीबी क्यों आती है, पता है वो क्यों आती है? सिर्फ और सिर्फ इसलिए आती है कि आप जब हुसैन पर क्रिया करते हैं ना तो वो उन अश्कों को अपने रुमाल में लेती है और लेने के बाद अपने बेटे इमाम के पास, इमाम हुसैन के पास जाती है और उनको जख्मों पर लगाती है। तो समझ में आया, आपका जो ये क्रिया करना है ना, आपके जो आंसू निकलते हैं ना, आपके जो अश्क जारी होते हैं ना, ये मौला इमाम हुसैन के लिए मरहम है। जितना हो सके क्रिया करें, क्यों? क्योंकि हमारे दरमियान से मुहर्रम धीरे धीरे रुखसत हो रहा है। आज 6 मुहर्रम है, जजा खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय गम सैयदुश शोदा के, हमारे दरमियान से मुहर्रम जो है धीरे धीरे निकल रहा है। हाजादारन मुस्लिम करें, जितना हो सके उतना क्रिया करें, इसलिए क्योंकि आपके ऊपर कोई कैदो पाबंदी नहीं है, आपको कोई ताजियाने लगाने वाला नहीं है। वो तो 4 साल की कमसिन सकीना है कि अशरे आशूर जब वो क्रिया करती है, अपने बाबा पर रोती है, अपने चचा पर रोती है, अपने भैया पर रोती है, तो कोई ताजियाने मारता है, कोई गोशवारे छीनता है, कोई दामन जलाता है। जज़ाकुम रब्बकुम खैरन जज़ा खुदा कोई गम न दे सिवाय गम सैयद शोदा के, शोदा के अजीदान खुदा आपको कोई गम न दे। हाँ साधारण मजलूम करबला, इमाम हुसैन है, 28 रजब को एक छोटा सा काफिला तैयार करते हैं, नाना के रोजे पर जाते हैं, इजाजत तलब करते हैं, अम्मा फातर और फातमा की कब्र पर जाते हैं, क्रिया जारी करते हैं और बस इतना कहते हैं कि अम्मा हुसैन वापस ना आएगा, अम्मा हुसैन वापस ना आएगा। गिरियाओ जारी करते हैं, इजाजत तलब करते हैं, इधर हुसैन ने मदीना छोड़ा, इधर जनाब फातिमा ने अपनी लहर को छोड़ा, 6 महीने इमाम हुसैन सफर में रहे, जनाब फातिमा साथ साथ रही,
जनाब फातिमा साथ साथ रहीं। दो दो मुहर्रम को इमाम हुसैन बारिद करबला होते हैं, चार मुहर्रम को पानी पर कैद लगा दिया जाता है, पानी पर रोक लगा दी जाती है, सात मुहर्रम को पानी पानी जो है खत्म हो जाता है। हाजादारा मजलूम करबला आज छह मुहर्रम है। मेरा सब उलमा और खुतबा ने आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि ये दस मुहर्रम जो है सन 61 हिजरी को वाकई हुई और एक ही दिन में सबके सब शहीद हुए हैं, लेकिन ये उलमा और खुतबा ने गिरिया करने के लिए अजा करने के लिए तारीखें मुंतखब की हैं कि आज हमें इनका मसाहब पढ़ना है, आज हमें इनका मसाहब पढ़ना है, आज हमें इनका मसाहब पढ़ना है। तो आजादान मजलूम करबला आज मेरा दिल चाहता है कि मैं कड़िया जवान जनाब अली अकबर के मसाहब पढ़ूं, वो अली अकबर के जो रास्ते में अपने बाबा हुसैन से पूछता है बाबा क्या हम हक पर हैं, ऐ बाबा क्या हम हक पर हैं। तो जनाब इमाम हुसैन जवाब देते हैं कि ऐ बेटा हाँ हम हक पर हैं। तो अली अकबर कहते हैं कि ऐ बाबा जब हम हक पर हैं तो अब चाहे मौत हम पर टूट पड़े चाहे हम मौत पर टूट पड़े, हमें कोई खतर नहीं है, कोई डर नहीं है। करबला शबीह पैगंबर इजाजत तलब करने के लिए इमाम हुसैन के पास जाते हैं, इमाम हुसैन नजरों को झुका कर करते हैं, कहते हैं ऐ बेटा अली अकबर मैं तुम्हें इजाजत कैसे दे सकता हूँ, तुम तो मेरे नाना की शबी हो, अगर तुम्हें इजाजत लेनी है तो अपनी बुबी अम्मा जैनब के पास जाओ। एक मरतबा जनाब अली अकबर जनाब जैनब के पास जाते हैं, जाने के बाद कहते हैं बुबी अम्मा बाबा के पास इजाजत के लिए गया था, बाबा ने आपके पास भेजा है। अब जनाब जैनब कहते हैं कि ऐ बेटा अली अकबर तुम तो मेरे नाना की शबी हो, मैं तुम्हें जंग की इजाजत कैसे दे सकती हूँ। एक मरतब बहुत घूर कर देखती है, बहुत देर तक देखती है और देखने के बाद कहती है कि जब मेरे भैया ने तुम्हें मेरे पास भेजा है तो जाओ मैं तुम्हें इजाजत देती हूँ। अब जनाब अली अकबर को इजाजत मिल गई। रिवायत में है, तारीख में है कि जनाब अली अकबर को जब आमादा किया गया, जब तैयार किया गया, जंगी लिबास पहनाया गया, सवार किया गया, तो कई बार खैमे से आमद और रफ्त हुई, कई बार बाहर आए और कई बार अंदर गए, और जितनी बार भी बाहर आए हैं खैमे में इस कदर गिरिया हुआ है कि ऐसा लग रहा था जैसे एक भरे घर से किसी कड़ियल जवान का लड़का। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरन जज़ा, खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय गमे सैयदुश शुहदा के। हाँ आज़ादाने मज़लूमे करबला अब जनाब अली अकबर को इजाजत मिल गई। अब जनाब अली अकबर धीरे धीरे जाने लगे, धीरे धीरे जाने लगे, मैदान किताब की तरफ जाने लगे। क्या सुनाई देता है कि किसी के कदमों की आवाज सुनाई दे रही है, किसी के कदमों की आवाज सुनाई दे रही है। मजलूम करबला जनाब अली अकबर ने पीछे मुड़कर देखा, क्या देखा, एक 57 बरस का बूढ़ा बाप कमर पर हाथ रखे हुए पीछे पीछे आ रहा है। जनाब अली अकबर घोड़े से उतरे, उतरने के बाद बाबा के करीब आते हैं, करीब आने के बाद कहते हैं ए बाबा जब इजाजत दे दी तो पीछे पीछे आने का मतलब क्या है, मकसद क्या है। जनाब इमाम हुसैन ने कहा ए बेटा काश तुम साहिबे औलाद, ए बेटा अली अकबर काश साहिबे औलाद होते तो औलाद की जुदाई का गम, औलाद की जुदाई का गम बर्दाश्त कर सकते, सह सकते। हाजरे मजलूम करबला जनाब अली अकबर को इजाजत मिली। जनाब अली अकबर मैदान किताल में गए, इस कदर जंग करते हैं क्यों ना करें। अली का पोता है, हसन का भतीजा है, हुसैन का बेटा है, हाशमी घराने का शेर है, जंग करते जाते हैं, लोगों को फिन्नार करते जाते हैं। इमाम हुसैन है करबला में एक टीला, उस टीले पर से ये मंजर देख रहे हैं कि मेरा बेटा जंग पे जंग करते जा रहा है, लोगों को फिन्नार करते हुए जाता है। एक मरतबा अली अकबर घोड़े पर लड़े, एक मरतबा घोड़े पर संभल न सके तो क्या कहा जनाब इमाम हुसैन ने, क्या लैला अपने बेटे की खैर बनाओ। मरतबा जैसे ही लैला ने सुना, मुसल्ले पर गई, दो रकत नमाज पढ़ी और कहा है परवरदिगार याकूब से तुमको मिलाने वाले मेरे अकबर को मुझसे मिला दे। एक मरतबा जनाब अली अकबर आए और आने के बाद कहते हैं बाबा हुसैन एक बूंद कतरा आप मिल जाता तो आज मैं इन जालिमों को बता देता कि हाशमी घराने के शेर क्या होते हैं। एक मरतबा इमाम हुसैन ने कहा मेरे पास एक बूंद भी कतरा आप नहीं है जो मैं तुम्हें पिला सकूं। ऐ बेटा एक काम करो, तुम अपनी जबान को मेरे मुंह में डाल दो। एक मरतबा जनाब अली अकबर ने इमाम हुसैन के मुंह में अपनी जबान को डाला, जबान जो कुछ जैसे ही डाला वैसे ही वापस निकाल दिया, कहा बाबा आपकी जबान में तो काटे पड़ चुके।
आप की जबान में काटे उभर चुके हैं। रवायत में मिलता है कि इमाम हुसैन ने कोई ऐसा प्रसंग ये शायद हकीक दिया कि जिससे मुंह में ठंडक महसूस हो। जनाबे अली अकबर जाते हैं मैदान में, जाने के बाद उसी तरीके से जंग को अंजाम देते हैं, लोगों को कत्ल करते जाते हैं, लोगों को फिन्नार करते जाते हैं। हाँ, एक मरतबा एक ने कहा कि अली का शेर है, अली का पोता है, हुसैन का बेटा है, हाशमी घराने का शेर है, ये ऐसे काबू में नहीं आएगा, इसे घेर लो। एक मरतबा एक शकी ने सीने पर ऐसा वार किया, जनाबे अली अकबर से घोड़े पर संभला न गया, सीन से जमीन पर आए। करबला का वाहिद शहीद है जिसने बाबा को मदद के लिए नहीं बुलाया, बाप को मदद के लिए नहीं बुलाया, बल्कि घोड़े से गिरते वक्त कहा, ए बाबा अकबर का आखिरी सलाम कबूल करो, अकबर का आखिरी सलाम कबूल कर दो, कबूल करो। इमाम हुसैन आते हैं मक्तल में, आते हैं कितनी मर्तबा गिरते हैं, कितनी मर्तबा उठते हैं, ऐसे पहुंचते हैं जनाबे इमाम, इमाम अली हुसैन अली इस्लाम इस तरीके से पहुंचते हैं जैसे कोई नाबीना कोई चीज। जनाकुम रब्बुकुम खैरा जजा, खुदा आपको कोई गम न दे। इस तरीके से अली अकबर को तलाश कर रहे हैं जैसे कोई नाबीना कोई चीज को ढूंढ रहा हो। हर एक मरतबा जनाबे अली अकबर के पास पहुंचे, पहुंचने के बाद कहते हैं, बेटा अली अकबर ये सीधे पर हाथ कैसा है, बेटा अली अकबर ये सीने पर हाथ कैसा है। तो आप बाबा नैसे की अनी है जो सीने में टूट गई है, नैसे की अनी है जो सीने में टूट गई है। एक मरतबा इमाम हुसैन ने हाथ को उठाया, आस्तीनों को पलटा, पलटने के बाद नजफ की तरफ रुक किया और कहते हैं, बाबा अली दो उंगलियों से दरे खैबर उखाड़ना आसान है, जवान बेटे के सीने से नैजे की अनी निकालना बहुत मुश्किल है। एक मरतबा सीने पर घुटनों को रखा, आस्तीनों को चढ़ाया, नैजे की अनी को पकड़ा, नैसे की अनी को पकड़ा, एक मरतबा या अली मदद कहकर सीने से नैसे की अनी को निकाला। जनाबे अली अकबर का कलेजा नैसे की अनी के साथ रहा। जनाबे अली अकबर की रूह जन्नत को प्रवास कर गई। सयालमुल्लजी रजलमु वयमुल्लजी यंतलिमू इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन रदम बिकदाईहि व तस्लीमन लिअमरिह। परवरदिगार हमारी इस मुख्तसर की इबादत को कबूल फरमा, खुदा जो लोग बेरोजगार हैं रोजगार अदा फरमा, जो लोग मकरूज हैं उनके कर्ज को गैब से अदा फरमा, जो लोग बेऔलाद हैं उन्हें औलाद सालेह अदा फरमा, और इस वक्त की बीमारी फैली हुई है कोरोना, परवरदिगार इसको हमारे दरमियान से इसको नाबूद फरमा, और जो लोग इस मरज में मुब्तला है उनको जो है शिफाए कामला व आजला अता फरमा। और इस वक्त की जो हमारी सबसे बड़ी दुआ है कि परवरदिगार हमारे आखिरी इमाम के जोर में ताजिल फरमाना, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। नौजवान अकबर मन नौजवान अकबर जागो बेटा, मादर है परेशान, अकबर जागो, जल गए खेमे यहाँ है कयामत का समान, जल गए खेमे यहाँ है कयामत का समान, अलविदा जान अली जान अली जान अली जान, ऐ अली अकबर मन अलविदा जान अली जान अली जान अली जान, ऐ अली अकबर मां नौजवान अकबर मां, ऐ अली अकबर मां नौजवान अकबर मां, तेरी बल्ले सी जुल्फे मुझे याद आती हैं, तेरी
पाती हैं, तेरी बंदूर सी बातें मुझे रुलवाती हैं। हो गया वक्त अज़ा हो मेरे लाल कहाँ, हो गया वक्त अज़ा हो मेरे लाल कहाँ। अलविदा जान अली जान अली जान अली जान, ऐ अली अकबर मां नौजवान अकबर मां, ऐ अली अकबर मां नौजवान अकबर मां। यूसुफ़ है घर वो बलो जानियो जानों ने मनी, मन परेशान है वो मादर तो परेशान है मनी, मन परेशान है वो मादर तो परेशान है मनी। शोहद खून शुदन है इन दिल वीरान है मनी, ए गुले परवर मन नौजवान अकबर मन, ऐ गुले परवर मन नौजवान अकबर मन। अलविदा जान अली जान अली जान अली जान, ऐ अली अकबर मन नौजवान अकबर मन, ऐ अली अकबर मन नौजवान अकबर मन। दिल का अरमान था अकबर तेरा सहरा देखूं, सर पे अब्बास अलमदार का साया देखूं। दिल का अरमान था अकबर तेरा सहरा देखूं, सर पे अब्बास अलमदार का साया देखूं। कैसे अरमान को अब अपना भी करता देखूं, तेरे सीने में सिना तेरे सीने में सिना, कैसे जिंदा रहे मां तेरे सीने में सिना, कैसे जिंदा रहे मां। अलविदा जान अली जान अली जान अली जान, ऐ अली अकबर मां नौजवान अकबर मां, ऐ अली अकबर मां नौजवान अकबर मां। क्या मांग रहे हो एक बाप से मरने की रजा मांग रहे हो अकबर, तुम्हें मालूम है क्या मांग रहे हो एक बाप से मरने की रजा मांग रहे हो। मरने की रजा मांग रहे हो अकबर, तुम्हें मालूम है क्या मांग रहे हो एक बाप से मरने की। कर नहीं सोचा तुम मुझसे ज़ईफ़ी का सा मांग रहे हो एक बाप से मरने की रजा मांग रहे हो अकबर, तुम्हें मालूम है क्या मांग रहे हो मरने की रजा मांग रहे हो। दिल रोता है नजरों से अगर तू वो बेटा, किस तरह जुदाई तेरी मंजूर वो बेटा, तुम ही मेरी आंखें हो मेरा नूर वो बेटा, तुम मुझसे मेरी आंखों की दिया मांग रहे हो एक बार से मरने की रजा मांग रहे हो अकबर, तुम्हें मालूम है क्या मांग रहे हो एक बाप से मरने की रजा मांग रहे हो। दुनिया से गया जिस घर महबूब खुदा का, नाना की ज़ियारत को तड़पता था नवासा, ए लाल तुझे इसलिए मालिक से था मांगा, मकबूल हुई मेरी दुआ मांग रहे हो बाप से मरने की रजा मांग रहे हो अकबर, तुम्हें मालूम है क्या मांग रहे हो एक बाप से मरने की रजा मांग रहे हो।
सर।